क्या आपने कभी छींक को रोकने की कोशिश की? अगर हाँ, तो ध्यान दें, ये आदत खतरनाक हो सकती है। जब हम छींकते हैं तो हमारे शरीर से हवा 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकलती है। अगर आप इसे रोकने की कोशिश करते हैं तो ये दबाव आपके कानों, गले या यहाँ तक कि आंखों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। कुछ मामलों में इससे कान के पर्दे तक फट सकते हैं या गले में चोट आ सकती है। इसलिए अगली बार छींक आए तो उसे रोकने की कोशिश मत कीजिए, छींक को आने दीजिए। अगर आपको ये जानकारी चौंकाने वाली लगी तो वीडियो को लाइक करें और एक्लीज फैक्ट को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप और भी मजेदार फैक्ट्स जान सकें।